दोस्तों अपने वीडियो में यूज करने के लिए कॉमेडी साउंड इफेक्ट, फनी साउंड इफेक्ट, फाइटिंग साउंड इफेक्ट और फ्री स्टॉक वीडियो कहां से और कैसे डाउनलोड करें, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं इस वीडियो में, इसलिए अंत तक बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले आपको क्रोम को ओपन करना है और यहां आपको लिखना है मिक्स किट, मिक्स किट, मिक्स किट और यहाँ नीचे एरो का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से सर्च कर लेना है और यहाँ आपको शो कर रहा है मिक्स किट, इस पर क्लिक करना है और यहाँ आप देखेंगे यहाँ लिखा हुआ है फ्री एसेट्स फॉर योर नेक्स्ट वीडियो प्रोजेक्ट और यहाँ लिखा हुआ है अवेसम स्टॉक वीडियो क्लिप्स, स्टॉक म्यूजिक, साउंड इफेक्ट एंड वीडियो टेम्पलेट्स ऑल अवेलेबल फॉर फ्री, सभी ये फ्री है। और यहाँ आप देखेंगे बहुत सारा जो है स्टॉक वीडियो है। चलिए मैं एक वीडियो पे क्लिक करता हूँ, आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ से जो है आप डाउनलोड भी कर सकते हैं फ्री में, बहुत सारा वीडियो है। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ आप देख पाएंगे इस तरह का जो है वीडियो आपको शो करेगा। और इसको अगर डाउनलोड करना हो तो कैसे डाउनलोड करेंगे, यहाँ लिखा हुआ है डाउनलोड फ्री वीडियो और यहाँ लिखा हुआ है फ्री डाउनलोड 1080 HD वर्जन। तो HD क्वालिटी में आपको ये मिल जाएगा और फ्री में भी इसको डाउनलोड आप कर पाएंगे। अब जो है आपको यहाँ से साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करना है मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ आपको साउंड इफेक्ट पे क्लिक करना है। साउंड इफेक्ट पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ देख पाएंगे बहुत सारा साउंड इफेक्ट और यहाँ से आप देख पाएंगे बहुत सारा यहाँ साउंड इफेक्ट है यहाँ पे। अब जो है आपको यहाँ जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से सर्च कर सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है इनक्रेडिबल फ्री साउंड इफेक्ट और यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है फॉर यू टू यूज इन योर नेक्स्ट वीडियो प्रोजेक्ट फॉर फ्री, अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं इसको बिल्कुल फ्री में। तो चलिए इस पर मैं क्लिक करता हूँ फाइट। अब यहाँ फाइट पे जैसे मैं क्लिक किया तो यहाँ देखिए यहाँ पे जो है साउंड इफेक्ट आ गया, यहाँ से साउंड इफेक्ट आ गया। अब इसको आप इस पर क्लिक करके जो है इसको सुन भी सकते हैं। अगर इसको डाउनलोड करना है तो कैसे डाउनलोड करेंगे, तो यहाँ देखिए यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन भी है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये बजेगा भी और यहाँ से आप इसको सुन भी सकते हैं इस पर क्लिक करके और यहाँ से आप डाउनलोड के ऑप्शन पे आप क्लिक करके इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं बड़े ही आसानी से। तो इस तरह से आप जो भी आपको चाहिए साउंड इफेक्ट यहाँ से आपको सर्च कर लेना है। आप जैसे यहाँ से सर्च करेंगे तो यहाँ से आपको बहुत सारा साउंड इफेक्ट यहाँ मिल जाएगा। यहाँ से आपको सर्च कर लेना है, जो भी साउंड इफेक्ट आपको चाहिए यहाँ से आप सर्च करके और डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए एवं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं बेल आइकन को प्रेस कीजिए ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखते रहने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।